Hello everyone, welcome to KLF9. So we're at a book launch of A Cry for Justice, Empirical Insights from Balochistan by Kesar Bengali. So the moderator for the event would be Hifza Shah Jilani. She's a writer and a journalist for both print and broadcast media. She has hosted a current affairs satire show on the Express Tribune and has served as an anchor person for News One. She is currently a news anchor for the Express Tribune, upcoming English language channel. Over to you, Hifza. Thank you so much. I don't think I'm worthy of an introduction here because the panelists that are with me, I am kind of like totally in honored because all these three people sitting here, I think I will just make them talk to you and probably like get a little dialogue and make it simple for us. So basically when I got this book, I knew it was going to be something about empirical studies and a factual book on Balochistan. But when I went through it, as I went through it, I realized that it's a book that's almost like a case study, a groundwork on a land which has a lot of potential, but it has become a land which is like not managed properly. Just as simple as that. And I think once we get on with the dialogue, we'll talk more and more about the book. I'll begin with the introduction without any further ado. With me, I have Kesar Bengali. Obviously, he's the one who wrote the book. He's a policy maker. He's worked with Sindh CM. He's worked with Balochistan CM. And while he was working there, I think it's more than a report, it's like an ethnography. Like he's been there, he was doing reports there already, finding out facts and figures for the policy making. While he was doing that, he obviously generated a book out of it. So it's more like an ethnography. He is here with us, and let's welcome him with a round of applause. And then we have the senior most human rights activist in Pakistan. We talk about human rights, we talk about big people, but in practice we don't have people that we really can look up to. And Aya Rahman is apparently the only person in Pakistan who has ever spoken about things and with the truth that has the power to shake governments. So I'll welcome him too. He's the HRCP head. He's the founder of Pakistan Peace Forum for India and Pakistan, and several other forums like Human Rights Commission of Pakistan. And thank you for being here, sir. And then we have Mr. Jahangir Qazi. Mr. Jahangir Qazi is a diplomat and a politician. No, not a politician. I knew that. That was very intended. Thank you. So he's a politician. No. Please don't. Spokesperson for foreign policy of Pakistan. No, I was for exactly 15 minutes. And he is from Balochistan. So apparently the only person in this panel who is from Balochistan. But his mother is Irish. That I read on Wikipedia. That's correct. I'm proud of that. Thank you for being here. And he will add a different color to our discussion because he will talk about how he has served in Iraq, how he has been a special envoy for the Ban Ki-moon special representative. And he has been on several international platforms that have the power to actually make the world. So over to you, Kesar Bengali. I would like you to talk about all the things that you have written about in your book, like how the development has taken place in Balochistan, how the country has been deprived of so many things since so many years. So I think you should talk about that. Thank you, Hifza. Thank you to all of you for being here. Is it on? Yeah, it's on. Thank you, Hifza, and thank you to all of you for being here. सबसे पहले ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि ये किताब उन्होंने पब्लिश की. Uh, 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 yeah,
hold it, okay. Yeah. Am I audible now? Okay. ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ. जब इनको मैंने ये किताब दी थी, मुझे यकीन था कि वो नहीं छापेंगे, लेकिन मैं आई वाज सरप्राइज जब उन्होंने कहा कि हाँ हम छाप देंगे इसको. ऑक्सफर्ड और अमीना सईद का ख़ास तौर पे शुक्रिया. मैं सुनहरा निज़ामी का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने इस बुक की एडिटिंग की है. मेरा ख्याल था कि मेरी अंग्रेज़ी बहुत अच्छी है, लेकिन इसने बहुत सारी गलतियाँ निकाली और मैंने सीखा उससे कि मैं जो मैं सही समझता था गलत था. डॉक्टर मालिक बलोच का यहाँ होना था. ही वॉज़ पार्ट ऑफ द ओरिजिनल पैनल, बट सेनेट के इलेक्शंस हो रहे हैं और वो उसमें मसरूफ़ हो गए तो आ नहीं सके. और मुझे दो चीफ मिनिस्टर के साथ काम करने का मौका मिला है. दोनों चीफ मिनिस्टर enjoyed working both of them. ये दोनों जो हैं वो प्रोफेशनल एडवाइस सुनते थे, मांगते थे, कुछ कर नहीं सकते थे, ये उनकी कंस्ट्रेंट्स थी. दोनों की अलग अलग कंस्ट्रेंट्स थी, लेकिन बहुत और बहुत ज़्यादा कंस्ट्रेंट्स थी. मैंने बहुत करीब से देखा है क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता और क्यों नहीं हो सकता. तो बलूचिस्तान में जो कुछ मैंने किया, ये सारा जो काम है, ये मुख्तलिफ पॉलिसी के हवाले से जो काम होता था, उसके मैं चीफ मिनिस्टर के लिए ब्रीफिंग्स बनाता था, तो ये उसकी डेवलपमेंट है. आई डेवलप्ड इट इनटू फर्दर मोर वर्क. मेरी एक टीम थी बलूचिस्तान में, सिटीजन चीफ मिनिस्टर्स पॉलिसी रिफॉर्म यूनिट. आई हैड 9 प्रोफेशनल्स, वेरी यंग बॉयज़ एंड गर्ल्स, ऑल फ्रॉम बलूचिस्तान, वेरी कॉम्पिटेंट. और वन ऑफ देम इज़ हेयर समवेयर, मेनहाज हफीज़ यहाँ बैठी है, वो आई है क्वेटा से स्पेशली इसके लिए. थैंक यू मेनहाज भाई. चैप्टर 5 चैप्टर्स हैं, ऑल डिफरेंट, डीलिंग विद डिफरेंट इश्यूज. फर्स्ट इज़ द चैप्टर ऑन गैस. बलूचिस्तान का जो सबसे बड़ा सोर पॉइंट है वो गैस है. 1952 में डिस्कवर हुआ, 1955 से गैस पाइपलाइन में सप्लाई होना शुरू हुआ. 55 के बाद, 27 साल के बाद बलूचिस्तान में लोगों को गैस सूंघने को मिला. उस वक्त तक सिर्फ कराची और पंजाब के कुछ शहरों में, सेंट्रल पंजाब के, गैस मिलता था. 1983 में पहली दफ़ा बलूचिस्तान में गैस फराहम किया गया, और आज भी अप टू 8-9% ऑफ बलूचिस्तान हैज़ गैस, द रेस्ट डज नॉट हैव गैस. ये तो अवेलेबिलिटी का इशू है, प्राइस का और भी शायद तकलीफ दे बात है. बहुत सस्ती गैस मुल्क को दी गई, तकरीबन इंटरनेशनल प्राइस के हवाले से मुफ्त समझी जा सकती है can I change places with you? Yeah, sure. I'll use your mic. जो नेचुरल रिसोर्स होते हैं उनकी प्राइसिंग का फार्मूला कुछ स्कैरसिटी वैल्यू से होता है, स्पेशली वो नेचुरल रिसोर्स जो आपको पता है कि ख़त्म हो जाएगा एक वक्त में, उसकी हमने वो प्राइसिंग नहीं की. इट वाज वेरी चीप, एंड इवन टुडे जो एवरेज प्राइस हम निकालते हैं ओवर द ईयर्स, कमर्शियल, इंडस्ट्रियल और ट्रांसपोर्ट सेक्टर्स को हाफ द इकोनॉमिक प्राइस पर गैस दी जा रही है. पावर सेक्टर को 40% पे दी जा रही है, यानी 60% सब्सिडी है. डोमेस्टिक सेक्टर को 15% पे दी जा रही है, 85% सब्सिडी है. और इतनी सस्ती गैस है कि बहुत सारे घरों में गैस जलाते रहते हैं माचिस बचाने के लिए. फर्टिलाइज़र को 12% पे दी जा रही है, यानी 88% सब्सिडी है. ये सब्सिडी जायज़ हो सकती है फर्टिलाइज़र को अगर बलूचिस्तान को भी फ़ायदा हो, बट बलूचिस्तान ओनली यूजेस 4% ऑफ फर्टिलाइज़र कंजम्पशन ऑफ द कंट्री. सो बलूचिस्तान पेज द प्राइस ऑफ द सब्सिडी बट डजेंट बेनिफिट फ्रॉम द सब्सिडी. टोटल रिसोर्स ट्रांसफ़र इन टर्म्स ऑफ गैस इन बलूचिस्तान फ्रॉम 1965 टू 2015 इन 2014 प्राइसेस इज 7 ट्रिलियन रुपीज़, 7 खरब रुपये
का रिसोर्स ट्रांसफ़र है बलूचिस्तान से बाकी सूबों को। डेवलपमेंट का भी यही है, ओवर द पीरियड 70 to 2000 बलूचिस्तान का कौमी आमदनी में शेयर 4% है, और 2011 का एक एस्टिमेट है पंजाब सिंध और खैबर पख्तूनख्वा का औसतन ग्रोथ रेट, जीडीपी ग्रोथ रेट 4.9%, बलूचिस्तान का 2.8%। बलूचिस्तान न सिर्फ पीछे है रेस में लेकिन मज़ीद पीछे होता जा रहा है। हमने 25 साल के फेडरल पीएसडीपी को एनालाइज़ किया, जो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर होता है, और 2001 से पहले 1990 से 2001 तक एवरेज शेयर बलूचिस्तान का 3.9% था ऑफ टोटल डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर इन द कंट्री, एंड वो ट्रांसलेट होता है 0.18% ऑफ जीडीपी, नॉट इवन 1%, 1/5 of 1%। पोस्ट ग्वादर थोड़ी इन्वेस्टमेंट होने लगी तो शेयर 7.6% हो गया, लेकिन अगर ग्वादर रिलेटेड एक्सपेंडिचर निकाल लें तो फिर बैक टू 6% आ जाते हैं हम। हाईवेज़ का आप अगर किताब देखेंगे तो हर ऑड पेज पे एक सड़क की तस्वीर है, नेशनल हाईवेज़ हैं ये, प्रोविंशियल हाईवेज़ नहीं है, और इतने बुरे हाल हैं वो आप तस्वीरों से देख सकते हैं। ग्वादर कराची हाईवे बहुत अच्छा है, ये बना 2004 में, 2004 से, और इस वक्त आप ग्वादर जाएं तो 7 से 8 घंटे में पहुंच जाते हैं, बहुत कंफर्टेबल ड्राइव है, लेकिन 2004 से पहले 2 से 3 दिन लगते थे ग्वादर से यहाँ आने में, और जो गाड़ी आती थी वो 2 टायर और 1 एक्सल स्पेयर रखते थे, क्योंकि टायर फट जाते थे, एक्सल टूट जाता था, और रात को रुकना पड़ता था ओपन में पैसेंजर्स को, चूँकि और कोई जगह नहीं थी। BISP एक बड़ा प्रोग्राम है, लेकिन बलूचिस्तान का शेयर BISP में 3.7% है, लेस देन इवन द पॉपुलेशन शेयर, ऑल्दो सबसे ज़्यादा गुर्बत बलूचिस्तान में है। हमने सर्विसेज सेक्टर को भी एनालाइज़ किया है, सर्विसेज सेक्टर मीनिंग फेडरल सर्विसेज जो ब्यूरोक्रेसी है, 42 डिविजन्स हैं और 11 ऑफिसेज हैं जिसमें प्रेसिडेंट हाउस, प्राइम मिनिस्टर हाउस, सुप्रीम कोर्ट, NA एंड सेनेट सेक्रेटरीट वगैरह, तो 53 बनते हैं। इस 53 में से 13 ऐसे हैं जिसमें Grade 1 to 4 कोई बलूचिस्तान का ऑफिसर नहीं है, मुलाजिम नहीं है, इंक्लूडिंग प्रेसिडेंट हाउस। वो चाय बनाने के लिए तो कोई स्किल नहीं चाहिए, लेकिन वहाँ उस फेल में भी नहीं है, शायद डरते हैं कि शायद बलोची जे जहर वहर मिला देंगे प्रेसिडेंट की चाय में। Grade 20 में आउट ऑफ 53 डिविजन्स वेयर देर इज़ नो वन फ्रॉम बलूचिस्तान, Grade 21 49 out of 43 नो वन फ्रॉम बलूचिस्तान, Grade 22 47 out of 43 नो वन फ्रॉम बलूचिस्तान। और जो की मिनिस्ट्रीज़ हैं, कैबिनेट, कॉमर्स, कम्युनिकेशंस, डिफेंस, इंटीरियर, पेट्रोलियम, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, वाटर एंड पावर, PM सेक्रेटेरिएट, सुप्रीम कोर्ट, नेशनल असेंबली सेक्रेटेरिएट, इलेक्शन कमीशन, NAB, नो Grade 20, 21, 22 ऑफिसर्स फ्रॉम बलूचिस्तान। बलूचिस्तान हैज़ नो से इन नेशनल पॉलिसी मेकिंग। अच्छा, जब प्रोविंशियल सर्विसेज में भी एक फेडरल कोटा रख दिया गया है, और जैसे जैसे ग्रेड बढ़ता है फेडरल शेयर बढ़ जाता है, Grade 17 में 25% फेडरल कोटा है और 75% प्रोविंशियल कोटा है, लेकिन Grade 21 में 65% फेडरल कोटा है और 35% प्रोविंशियल कोटा है, Grade 22 सिर्फ फेडरल अपॉइंटमेंट हो सकती है। पुलिस जो है बलूचिस्तान की, उसमें IG, AIG, DIG, SSP ये टॉप 4 रैंक्स हैं, देर इज़ नो वन फ्रॉम बलूचिस्तान, हो नहीं सकता स्ट्रक्चरली, सिर्फ फेडरल अपॉइंटमेंट्स हो सकते हैं, प्रोविंशियल सर्विसेज से इनमें कोई अपॉइंटमेंट हो नहीं सकती है। जो इलेक्टोरल सिस्टम है वो भी 1 size fits all के हवाले से बलूचिस्तान डिस्क्रिमिनेटेड है। जो नेशनल कॉन्स्टिट्यूंसी का साइज़ है, पंजाब में 1388 स्क्वायर किलोमीटर्स, खैबर पख्तूनख्वा का 2129 स्क्वायर किलोमीटर्स, और सिंध का 2310 स्क्वायर किलोमीटर्स, बलूचिस्तान का है 24799 किलोमीटर्स। बिकॉज पॉपुलेशन के हिसाब से रखा गया है कि एवरेज पॉपुलेशन इतनी एक कॉन्स्टिट्यूंसी की होनी चाहिए, बलूचिस्तान में आबादी कम है तो एरिया बहुत बड़ा हो गया, तो एक कैंडिडेट को बहुत ज़्यादा एरिया कवर करना पड़ता है कैंपेनिंग के लिए, जहाँ सड़क नहीं है कोई भी। यही हाल इनका है, प्रोविंशियल असेंबली का है।
my comment would be, for 70 years we have taken much from Balochistan and given very little to the province. How can a province be so rich in natural resources and yet suffer from abject poverty? This is a saga of massive resource transfer, colonial style political and economic management. What we need to do is triple the price of gas, create a 20-year 7 trillion rupee development budget for Balochistan, correct the distortions in service, civil service rules, enhance Balochistan's share in BISP, and amend the electoral regime to suit Balochistan's conditions. It is the constructive force of justice, not the destructive power of retribution, which will bring peace and prosperity to Balochistan and Pakistan. Thank you. Thank you so much for making my job easy. You laid down everything, which is not even like, I don't think it's most of the book, because there's so much in the book. It's like a course book on Balochistan. Like, you'd find on gas, you'd find things on how many people hold NIC and are NIC holders, everything in graphs and pictures and words, like, surprisingly. With analysis, how can you put words into figures? Anyway, moving on, I'd request Mr. Iyer Rahman to enlighten us about how he thinks the book plays a role in building a discourse in Pakistan. Thank you very much. You see, this book is based on empirical evidence. This itself is a departure from our tradition, because we are used to saying things in sweeping terms, political terms or journalistic terms. बहुत हालत ख़राब है जी, कितनी हालत क्यों ख़राब है ये नहीं बताएंगे, उनको पता ही नहीं होता. लिखी गई किताबें एविडेंस की बुनियाद पर, तो पहली बात तो यही है कि ये इसमें सब रिसर्च की गई है, और जैसे उन्होंने खुद कहा है, एज एम्पिरिकल एविडेंस शोज बलूचिस्तान हैज सफर्ड एंड कंटिन्यू टू सफर फ्रॉम स्ट्रक्चरल एंड सिस्टमेटिक इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन, डिस्क्रिमिनेशन एंड नेगलेक्ट. ये तीनों सख्त अल्फाज हैं. एक्सप्लॉयटेशन ऑफ बलूचिस्तान बाय द सेंटर, अदर प्रोविंसेस, डिस्क्रिमिनेशन ऑल्सो बाय सेंटर, नेगलेक्ट ऑल्सो बाय सेंटर. ये चीज़ें ऐसा नहीं है कि मालूम नहीं थी. जो लोग बलूचिस्तान को इस बारे में मालूमात रखते हैं या काम करते रहे हैं, वो 70s से उनको पता है कि बलूचिस्तान वाले ये बातें कहते थे. इतने खूबसूरती से नहीं कह सकते थे, लेकिन कहते थे कि आप हमारे साथ आप इंसाफ करें. तो सादा लोग थे, सादा लोग की मैं मिसाल देता हूँ आपको. जब 73 का कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था, तो उन्होंने कहा कि भी हम गैस हमारी है, इस पर हमारे इख्तियार होने चाहिए. तो हुकूमत ने उनसे कहा कि हाँ ठीक है, जितना मुनाफा होगा उस पर हिस्सा दे देंगे आपको. उन्होंने कहा मुनाफा होगा ना देंगे, सीधी सीधी बात. वो मान गए, वो बिजन जो भी और मुफ्ती महमूद भी दोनों हाँ मुतमिन होकर चले गए. बाद में ख्याल आया कि हमने क्या किया. तो ये मैं इसमें इंटरेस्टेड हूँ कि ये सब चीज़ों को मालूम थी और हुकूमत को यकीनन मालूम थी, तो ये क्यों हुआ. तो मेरा ख्याल है कि हमारे मुल्क में विफाक का मिजाज नहीं है. हमने विफाक को समझा ही नहीं, और जो लाहौर रेजोल्यूशन में लिख दिया गया था कि कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट विल बी इंडिपेंडेंट एंड सॉवरेन, वो लिख दिया था, लेकिन वी हैड नो आइडिया एज टू व्हाट शुड बी डन इन ए फेडरेशन. उसकी एक छोटी सी मिसाल ये है कि ठीक है, हुकूमत पाकिस्तान के पास पैसे नहीं थे, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने दो टैक्स प्रोविंस से लेके खुद जमा करने शुरू कर दिए. नहीं, एक मोटर व्हीकल टैक्स, एक प्रॉपर्टी टैक्स, एक साल के लिए. फिर अगले साल असम्बली में फिर आके दो साल के लिए कर दीजिए साहब इसको. फिर वो रेजमेंट कमीशन आ गया, उसने मुस्तकिल कर दीजिए. भाई आपने ले लिए कुछ अर्से के लिए, वापस कर दें. नहीं, ये नहीं सोचा गया. फिर ये भी नहीं सोचा गया कि जो हमारे बलोचिस्तान इज ऑलवेज डिस्क्राइब एज ए डिफिसिट एरिया, डिफिसिट प्रोविंस,
बंगाली साहब ने साबित कर दिया कि डिफिसिट प्रॉब्लम तो नहीं था, आपने कितना 7 ट्रिलियन रुपीज़ जो है उससे वसूल किए, नहीं दिया कुछ नहीं है। फिर हमने पॉलिटिक्स को समझने में बड़ी गलती की, बिला वजह कलात का हमने मामला खड़ा किया। भाई कलात ने अगर कहा था कि हम इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं तो वो तो कायदे आज़म की मशवरे के मुताबिक था, वो तो कहते थे सबसे, वो जो शरनेर से भी कहते थे, जूनागढ़ से भी कहते थे, कलात से भी कहते थे कि हाँ साहब आप आज़ाद हैं, खुददार हो सकते हैं। उसको भी फिर सुलझाया नहीं गया, फौज कशी करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। और भी बातें हैं कि शुरू से तकसीम रखी गई, एक ब्रिटिश बलूचिस्तान था, उसकी अलग सीटें थी नेशनल असम्बली में, कॉन्स्टिट्यूंट असम्बली में, एक बलूचिस्तान स्टेट्स यूनियन बनाई गई, जो बाद गुजार रियासतें थी कलात की उनको बराबर कर दिया गया, उनको मिलाकर बना दिया। फिर एक और बात भी है कि मेरा ये ख्याल है कि बलूचिस्तान की सोशल डेवलपमेंट में सबसे बड़ी रुकावट मरकजी हुकूमत थी। अब हर एक आदमी कहता है कि बलूचिस्तान का मसला सरदारी निज़ाम है, सरदारी निज़ाम है। लोगों को याद नहीं है कि जब हुकूमत बनी नैब की 73 में तो उन्होंने अबालिश कर दी थी, उन्होंने अबालिश करके भेज दिया था मामला मरकज़ को कि आप इसे अमल दरामद कर दें। चूँकि मरकज़ चाहता था कि सरदार रहें, उनके ज़रिए से हम ऑपरेट कर सकते हैं, इसलिए वो उनको रखा है अभी तक। अब इसमें जो इन्होंने जो वाक़यात बताए हैं और जो तफसील बताई है वो खासे दिल हिला देने वाले मामलात हैं। आप ये देखिए कि गैस का तो मैंने अर्ज किया ना, बंगाली साहब ने खुद तफसील से बता दिया है कि गैस मिलती नहीं थी उनको, और इस वक्त भी मेरे ख्याल में बलूचिस्तान की गैस सिंध की गैस से सस्ती है जी, और इंटरनेशनल स्केल में तो वैसे ही बहुत सस्ती है। फिर पावर्टी लेवल देखिए आप, फिर ये काबिल गौर फिगर हैं कि ग्रॉस रीजनल प्रोडक्ट ग्रोथ जो है बलूचिस्तान की 70s में 2% थी, लेकिन नतीजा ये निकला कि 5.2% डिक्लाइन होगा पर कैपिटल इनकम में, यानी 2% रीजन बढ़ा आगे तो आम आदमी जो था शहरी जो था वो 5.8% नीचे आ गया। ठीक है 80s में 5.9% ग्रोथ हो गई, लेकिन 3.5% फिर भी 1990 में हो गई और फर्दर 2.8% 2011 तक हो गई। द कैपिटल इनकम ग्रोथ रेट वॉज 2.2% इन 1980s, स्लाइडिंग टू 1.6% ड्यूरिंग द 1990s over the 3-decade period of 1970 to 1990s per capita growth was 0.3%। तो ये जो हमने उनको पॉवर्टी लेवल पर रखा है और ये कहा गया है, फिर ये कि ये मुझे याद है 70s से इम्बेलेंस इन सर्विसेज का, जो वहाँ छोटे मोटे अफसर थे वो आते थे इस्लामाबाद में, वहाँ शोर मचाते थे, और उनमें से कोई ऐसा नहीं था जिसको पनिश न किया गया हो, उनको और नीचे गिरा दिया गया, उनको पनिश किया गया। बाकी ये जो डेवलपमेंट डिफिसिट है और पॉवर्टी का है और
इमरजेंसी सर्विसेज है, लेकिन इनका जो आखिरी चैप्टर है रिप्रेजेंटेशन एंड इम्बैलेंस, अब ये बात तो समझ में आती है कि अगर बलूचिस्तान में एक कॉन्स्टिट्यूंसी नेशनल असम्बली की 347,190 square kilometers पर मुश्तमिल है तो इतनी बड़ी कॉन्स्टिट्यूंसी को कवर करना कैसे होगा। जो पिशीन की कॉन्स्टिट्यूंसी है वो 104 मील तक फैली हुई है, लेकिन जो तजवीज़ उन्होंने की है वो सब गुफ्तगू करने की ज़रूरत है कि डबल कर दें उनकी असम्बली की सीटें, उससे मामला हल हो जाएगा। मेरा ये ख्याल है कि आज़ादी से पहले फ्रेंचाइज और कॉन्स्टिट्यूंसी जो थी ये सूबाई मामला था, यानी सूबाई हुकूमतें मुकर्रर करती थी कि हमारे इलाके में एलिजिबिलिटी टू वोट क्या है। तो इसी वजह से पंजाब जो था बहुत प्रिविलेज था कि वहाँ प्राइमरी पास भी आदमी वोट कर सकता था, और सिंध में नहीं, सिंध में ज़्यादा था जहाँ मैट्रिक अटेंड करना ज़रूरी था, और खैबर पख्तूनख्वा में मिडिल पास करना ज़रूरी था। ये सूबे का अख्तियार था कि किसने करते हैं। कुछ ऐसी बात करनी चाहिए कि अब जब के आप सूबाई खुद मुख्तारी की बात कर रहे हैं नहीं? और जो 18th अमेंडमेंट है वो सिर्फ बिगिनिंग है, इट इज़ द बिगिनिंग ऑफ अ रिफॉर्म, इज़ नॉट कंप्लीट ट्रांसफ़र ऑफ पावर टू द प्रोविंसेस। और हमारा ये ख्याल था कि इसके बाद कुछ और मौका मिलेगा आगे जाने के बाद करने का, कम अज़ कम जो कंकरेंट सब्जेक्ट की मिनिस्ट्रीज हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, तो वो भी नहीं हुई, और अब तो बाकायदा मुहिम चल रही है इसको रोल बैक करने की, कि जो कुछ प्रोविंसेस को दे दिया गया 18th अमेंडमेंट में इसको यहीं फ्रीज कर दिया जाए। NFC अवार्ड का आपने देख लिया, उसके बारे में बार बार कहा जा रहा है कि ये तो गलत है, ये तो ठीक नहीं है, और अब IMF की भी शहादत आ गई उसके हक में, उसी भी इस बात की सपोर्ट में। तो कोई ऐसा निज़ाम होना चाहिए कि सूबे जिन्हें मैं वफाक़ी बहतरता कहता हूँ, सूबा क्या वफाक़ी बहतरता है, और इक्वल हैं, बिल्कुल इक्वल हैं, सेंटर के बिल्कुल मातहत नहीं हैं, बिल्कुल कोऑर्डिनेट हैं, मरकज़ एक पावर है, उसका कोऑर्डिनेट बेहतर एक कोऑर्डिनेट है। तो इनको इनसे बात की जाए कि आप इस मसले का क्या हल करना चाहते हैं। ये लोग बैठे हैं, पॉलिटिकल पार्टीज बैठे हैं, नुमाइंदे बैठे हैं, देखें कि आपके यहाँ क्या तरीका अख्तियार किया जाए, और ज़्यादा चूँकि अख्तियार प्रोविंसेस को आ जाएंगे, आ जाने चाहिए, तो सूबाई असम्बली के हवाले से कुछ काम किया जा सकता है। उसमें ज़्यादा छोटी कॉन्स्टिट्यूंसी बना करके ज़्यादा नुमाइंदगी दी जा सकती है। बाकी ये कि मिनिस्टर की तादाद भी आपने कहा है कि बढ़ा दी जाए, तो मिनिस्टर तो हमारे मुल्क पैरासाइट होते हैं, इनको क्या बढ़ाना है, क्या फ़ायदा है। बलूचिस्तान में बड़ा अच्छा निज़ाम था, कहने लगे कि भाई जिसको ट्रांसपोर्ट नहीं मिला पोर्टफोलियो, या एक्साइज नहीं मिला पोर्टफोलियो, या एक आधा ऐसा नहीं मिला, तो उसको 3 लाख रुपये महीना तनख्वाह दी जाती थी कि आपके नुकसान का इजारा कर देते हैं। तो ये इस तरह की बातों से काम नहीं चलता, एक इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट होना चाहिए। दूसरा जो मसला है वो ये है कि हमारे मुल्क की सलामती, हमारे मुल्क की कमिटमेंट, लोगों की कमिटमेंट उस वक्त पूरी होगी जब मुल्क के तमाम हिस्सों में लोग बराबर हो जाएं। अगर ये मुस्तकिल एहसास रहे बलोचिस्तान के लोगों को कि पंजाब में सैलाब आता है तो सड़क जल्दी मरम्मत हो जाती है, और बलोचिस्तान में जो सैलाब आया तो मैंने देखा 11 साल तक नहीं हुई, वो 11 साल लगे तक वो पड़ी रही ऐसी, और उसमें धक्के खाते थे लोग। तो जब तक ये आप लोगों को यकीन नहीं दिलाएंगे कि आप भी इतने ही बराबर के शहरी हैं जितना लाहौर का शहरी है, या इस्लामाबाद का शहरी है, या आपकी बात में इतना ही वज़न है जितना उनकी बात में वज़न है, या आपकी आपको वो सब सहूलतें मुहैया की जाएंगी जो उसमें है, तो आपका ये जो अंडर डेवलपमेंट का जो चिप है ये मुस्तकिल आपको तंग करता रहेगा। और मुल्क में पैट्रियटिज्म वगैरह कोई चीज़ नहीं होती, जो लगन होती है वो सब अपने अपने माशरे के साथ बराबरी के एहसास और डिग्निटी ऑफ लाइफ के साथ होती है।
मैं आखिरी बात ये कहना चाहता हूँ कि हुकूमतों के अलावा हमारे समाज ने भी इंसाफ बलोचिस्तान से नहीं किया। हमारे दूसरे सूबों में जो नैरेटिव है, पब्लिक नैरेटिव है, उसमें बलोचिस्तान के लोगों को शहरी नहीं माना जाता, और अगर उन्होंने कभी बगावत की थी तो वो भी उनका हक था, ऐसी बात नहीं है, लेकिन उसको आप समझें। कल यहाँ तारिक खोसा साहब की बुक लॉन्च हुई थी, उसमें उन्होंने बताया कि कैसे हमने अला नज़र को, एक ब्रिलियंट स्टूडेंट को, कैसे हमने मुल्क से खारिज किया और किस तरीके से उसको इंसर्जेंसी में डाल दिया। वो खुद नहीं गया, हमने उसको डाल दिया, हमने धकेल दिया। तो अगर हम यही करते रहेंगे जैसे हमने बंगालियों के साथ किया था, तो नतीजा वही होगा जो उनके साथ होगा। थैंक यू वेरी मच। Thank you so much. Without anything further ado, I'd like to ask, request Mr. Jahangir Qazi to speak about international policy issues, geostrategic issues, and whatever he wants to speak about, since I shouldn't... He's an expert. Unse puchiye sir. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I'm not an expert, but I come from Balochistan. Huh? So that makes one, I guess, an expert. I come from a place called Pashin, which is 30 miles from Quetta. We are Pashtun, and the local people of Balochistan are the Pashtun, Baloch, and Brahvi. But everyone who lives in Balochistan is and should be regarded from Balochistan, like we have many people from Punjab, we have many people from other parts, even from India, who settled, and they have every right. Let me just say here, I'll try and speak for about 5 minutes, because you need time to ask questions. Balochistan is a part of Pakistan. East Pakistan was a part of Pakistan. East Pakistan is not a part of Pakistan for a number of reasons. Indian intervention was only part of the explanation. Criminal governance, not just bad governance or the absence of good governance, criminal governance, and what Qaisar Saab mentioned, the sustained transfer of income from East Pakistan to the so-called 22 families in West Pakistan without benefits in proportion being spent there, led to the kind of alienation, even if the alienation was at times based on exaggerated information or misinformation, nonetheless the alienation in East Pakistan was widespread, profound, and ultimately legitimate, which prepared the ground for a successful Indian intervention. The same process is taking place in Balochistan today. Balochistan has very few people there. So there's a tendency to say, oh, well, we can crush these people. It doesn't really matter how alienated they are. It doesn't really matter how much they feel themselves to be the victims of injustice. Beyond a stage, we can just crush them. And we have crushed them. And there are only pockets of resistance, pockets of turbulence, pockets of rebellion. Well, this is wrong. If alienation is not addressed, it becomes a cancer, and it spreads, and it metastasizes in the body politic of Pakistan. In Balochistan today, particularly amongst the Baloch and the Brahvi, because although they're different people politically, because of the unique reasons or history of Balochistan, the confederation between the Baloch and the Brahvi in the 17th century, you know, means that politically they are one, even if their languages are different and all. The Pashtun may be a different people, but the Pashtun have acquired a sense of being part of Balochistan ever since the end of the Second Afghan War, when the three districts were just taken away from Afghanistan and incorporated into British Balochistan. The Pashtun are not as alienated as the Baloch are, but they sympathize with them and should sympathize with them.
So we have a situation in Balochistan where it's the only province that does not govern itself today. Whatever the political processes might be, the democratic sort of pretense, you know, might be in procedures and all, the substance of self-governance is denied them. That registers with them. And when the Baloch meet with each other and talk with each other, what is their narrative to each other? Their narrative to each other is that we are exploited. We are forcibly incorporated, although the fact is that Balochistan is not like Kashmir. It is not legally disputed territory. It has its accession to Pakistan through the Shahi Jirga was legitimate, complete, undisputed. But the degree of alienation is so high and unaddressed, that that narrative is now beginning to surface, of course, with Indian encouragement. That the very joining of Pakistan itself is questionable. But we have brought about that situation. Balochistan is not an India-created issue. It is an issue that has been exacerbated by Indian interference, but its creation is of our own making. And we have shown, since the loss of East Pakistan, that we have an absolute refusal to draw any lessons from the setbacks that have defined our history. What have we learned after the fall of Dhaka and the separation of East Pakistan? What have we learned since the Abbottabad incident? What have we learned since Kargil? We have learned nothing because we intend to learn nothing. And we feel that is the situation. These are not dramatic statements. The situation is dramatic. And who is to blame? Well, we can go on and on who is to blame, but I can assure you, amongst those who are to blame is everyone in this room. Because we are part of civil society. And we don't raise our voices. And in fact, I was asked today, are you going to address the strategic aspects, you know, relations with Iran or American policy in Balochistan or loss of territory or something of that sort? Let's avoid nasty things like the alienation and the missing persons. What's happening about the missing persons and all, you know? Missing persons are in hundreds or thousands. I don't have the figures, but we know what official inquiries have come up with. Kuch 30-40 hain, khuda jaane kaun hain, kam hain, aur waise hi mar gaye honge, khuda jaane kis tarah mare honge. They died, their bodies were found 100 miles away, 200 miles, 300 miles away from where they were last seen and where they were kidnapped from. But of course you can't go into that beyond a certain extent because you come up against an iron wall, and if you try and probe any further, well, things happen to you, which shouldn't happen, you know. So Balochistan is a situation that every Pakistani should be concerned with, otherwise that alienation will take root and spread in the rest of Pakistan. Pakistan has areas of poverty which are almost as bad as Balochistan. You have the south of Punjab, you have Andruni Sindh, you have Fata, all of these places. Balochistan is not unique in being hugely poor, but Balochistan is unique in being totally ignored. Jis tarah kehte hain Lahore mein, yahan se Quetta nahi dikhta. Quetta ki abadi kitni hai? Kya karoge? Jitne bhi tum naraaz, balki ye bhi ek laqab mila hai Balochon ko. Hamare naraaz Baloch bhai. Abe naraaz, this is a term of contempt. Hamare naraaz. Kis wajah se naraaz hain? Are usme ko. तो यहाँ तक हमें ये सोचना चाहिए, तुम्हें पाकिस्तान प्यारा है कि नहीं? अगर पाकिस्तान प्यारा है और बलूचिस्तान नहीं है, तो तुम्हें पाकिस्तान का माना ही नहीं मालूम है. पाकिस्तान तो दफन हो चुका है ईस्ट पाकिस्तान के साथ. ये जो रह चुका है, ये बाकी मानदा पाकिस्तान है. हाँ हाँ हाँ. तो ये तो हकीकत की बात कर रहा हूँ, कि इसमें जज्बातियत की बात ही नहीं आती है. ये हकायक हैं, तल्ख हकायक हैं, जिसके बारे में हमारी बातचीत होनी चाहिए. शुक्रिया. I think I'll just ask everyone to ask questions, because we can just talk now. Yes, we can begin. Okay.
Okay, we'll repeat it. It's okay, we'll repeat it. जी मैं माजरा चाहता हूँ लेकिन मेरी गलती नहीं है, ये माइक नहीं काम कर रहा था। तो ये दो मुख्तसर सवाल हैं, एक तो कैसर बंगाली साहब से कि ये आपका जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है जो कि बहुत बेहतरीन प्रोग्राम है उसका कितना असर है बलूचिस्तान में और उसको उसको उसका इजाफा करने में कोई गुंजाइश है कि नहीं, कोई स्पेशल प्रोग्राम हो बलूचिस्तान के लिए। और दूसरा आयर रहमान साहब, हम उनकी बहुत कदर करते हैं, हम आपसे अकेले में भी पूछ सकते थे लेकिन आप जरा रोशनी डालें कि डॉक्टर अल्लाह नज़र पे क्या गुजरी, थैंक यू, उनके ऊपर क्या गुजरी डॉक्टर अल्लाह नज़र से कि जिसको उनको उन्होंने धकेला एक सेपरेटिस्ट की तरफ। A question to Kesar. You spoke about the gas issue. I was just wondering that after devolution and the 18th amendment, has there been any change in terms of transfer of resources to the Balochistan government? For a question for Kesar Bengali regarding the natural resources of Balochistan and its exploitation by international mining companies from Australia and Canada, and now in the future perhaps by China and other companies, could you please describe and I'm afraid it was in connivance with local partners who were I think pocketing a huge sum of money privately. I may be incorrect, but that's my impression. So can you please describe what is the current situation in protecting the natural resources from this kind of exploitation and complete transfer of resources out of Balochistan and Pakistan abroad by international companies? Thank you. थैंक यू। मैं थोड़ा काजी साहब की बात पे थोड़ा करना चाहता हूँ, जो उन्होंने कहा कि कश्मीर के मुकाबले में बलूचिस्तान जो है कानूनी तौर पर इस वक्त पाकिस्तान के साथ है। तो जो मैंने थोड़ा बहुत पढ़ा है तो एक तो जो माहदा हुआ था वो भी अंडर ड्यूरेस हुआ था, इसी तरह जैसे कश्मीर के राजा से अंडर ड्यूरेस कराया गया था। और जो हुआ था उसमें भी ये है कि सिर्फ फॉरेन अफेयर्स डिफेंस एंड कम्युनिकेशन सेंटर के पास होगा और उस दिन के बाद जो भी इस माहदे में तरमीम होगी दोनों के इत्तफाक राय से होगी। तो कोई इत्तफाक राय नहीं हुआ है, वो माहदा जो किया गया था उस पर भी आज तक अमल नहीं हुआ। तो ये सवाल है कि आया ये कानूनी एक्रेडेशन है या नहीं है। और सवाल ये है मेरा कि ये जो अच्छे ज़रा बेहतर तरीके से बंगाली साहब ने बलूचिस्तान की मुसीबतें दिखाई, ये जैसे रहमान साहब ने कहा हम पहले से सुनते आए हैं। और ये जो क्राय फॉर जस्टिस है ये क्राय बलोच करते आए हैं, सिंधी भी करते आए हैं लेकिन आज बलूचिस्तान की बात है। तो लेकिन सूरत हाल बद से बदतर है। तो सवाल ये है ख़ासकर काय साहब से और रहमान साहब भी बात करें तो क्या इम्कान नज़र आता है कि ये सूरत हाल बेहतर होगी और होगी तो क्या इम्कान किस सूरत में हो सकती है? मेहरबानी। पीछे पीछे ले लेते हैं और उसके बाद फिर ताकि याद भी रख सकें। थैंक यू सर। माय नेम इज़ आसिफ बलोच। बिफोर आस्किंग द क्वेश्चन मैं कुछ कोट करना चाहता हूँ। आई एम स्टूडेंट ऑफ कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन। वन ऑफ माय टीचर हु टोल्ड मी दैट व्हेन बांग्लादेश वाज द पार्ट ऑफ पाकिस्तान ईस्ट पाकिस्तान देन द क्राइटेरिया ऑफ डेवलपमेंट वाज नॉट पॉपुलेशन इट वाज लैंड। दैट्स व्हाई वी मेड वन यूनिट बिकॉज द वेस्ट पाकिस्तान फिर जो लैंड था वेस्ट पाकिस्तान का वन यूनिट बनाने के बाद वो ज़्यादा हो गया एज़ कम्पेयर टू ईस्ट पाकिस्तान। तो हमने उस वक्त लैंड को रख दिया डेवलपमेंट का क्राइटेरिया। लेकिन उसके बाद जैसे ही फिर फॉल ऑफ ढाका हो गया उसके बाद पॉलिसी मेकिंग हो गई और हमने पॉपुलेशन को बेसिस रख दिया, जिसकी वजह से और जैसे कि बलूचिस्तान जो 43% एरिया कवर करता है तो इसलिए उसको। तो क्या कभी फ्यूचर में ऐसी कोई पॉलिसी मेकिंग हो सकती है कि लैंड और पॉपुलेशन को
साथ रख के पॉलिसी मेकिंग की जाए कि कुछ मतलब लैंड और पॉपुलेशन को मिला के पॉलिसी मेकिंग की जाए, सिर्फ पॉपुलेशन के बेसिस पे डेवलपमेंट पॉलिसी ना बनाई जाए? क्या फ्यूचर में इस चीज़ के कोई इम्कान नज़र आते हैं या नहीं? थैंक यू सर. Now we'll just respond to the questions and then we'll take another round of questions. Please. अच्छा, मुझसे पहले सबसे पहले मेरे भाई ने जो सवाल किया कि कश्मीर और बलूचिस्तान में जो फ़र्क है, मुझे मालूम है कि कई हमारे भाई हैं जिनकी ये राय है कि बलूचिस्तान का पाकिस्तान से मिलना ही जिस तरह कश्मीर का था वो गलत था. वो एक सियासी बहस है. अब आप देखें इंटरनेशनली यूनाइटेड नेशंस के रेजोल्यूशंस के मुताबिक कश्मीर जो है डिस्प्यूटेड टेरिटरी है. उस पर रेजोल्यूशंस हैं, वो रेजोल्यूशंस अब तक कायम हैं, दायम हैं. वो जब तक प्लेबिसाइट नहीं होगी वहाँ, उस वक्त तक लीगली इसका यही स्टेटस रहेगा. हिंदुस्तान का जो कहना है कि ये 1957-58 में जब उन्होंने इलेक्शंस करवाए थे और वो बाद में सिंगल सीट, हर एक सीट का इंडिया ने नॉमिनेट किया था, there were no other candidates, a fraudulent assembly was constituted in Srinagar which made a resolution of accession, the original accession document of the Maharaja is non-existent and he had already fled fled Srinagar, aur wahan Indian army ke sath unke samne unhone ye wo muahida kiya. That is totally wrong, legally utterly and totally wrong. Uske baad Pakistan ki policies aisi rahi hain ke we haven't managed to take advantage of this fact, this violation of the fundamental right of self determination of the people of Kashmir. Balochistan ka qissa aur hai. Balochistan ka mujhe maloom hai ye jo argument hai, lekin uske bawajood it the Khan of Qalat, he did agree, there was a Shahi Jirga. That happened. बलोचिस्तान का मसला है इनजस्टिस, मिस गवर्नेंस. अगर वो ना होता तो लोग ये सवाल ना उठाते आज. और ये तो जब हमने उनके साथ जो ना इंसाफी की, सिस्टमेटिकली इन ना इंसाफी की है, उनको बाहर रखा जिस तरह. और ये किताब जो है, ये आपने, दिस इज नॉट जस्ट एन ऑर्डनरी बुक ऑफ स्टेटिस्टिक्स, दिस इज ए पोलिटिकल डॉक्यूमेंट, दिस इज ए वेरी इंपॉर्टेंट बुक. हम तो सिर्फ इसकी वजाहत कर रहे हैं. ये किताब बजाते खुद एक डॉक्यूमेंट है विच शुड पुट एवरी पाकिस्तानी टू शेम कि ये हो रहा है हमारे साथ जो हुआ है पाकिस्तान में. हाउ वी लॉस्ट ईस्ट पाकिस्तान, मिलिट्री इंटरवेंशन, लेकिन ग्राउंड वॉज प्रिपेयर्ड बाय आर ओन मिस गवर्नेंस. खुदा ना करे कि ऐसा हो जाए फिर बलोचिस्तान में, क्योंकि वहां के लोग वो एलिनेट होते जा रहे हैं. सो आपका जो, आई रिस्पेक्ट योर क्वेश्चन, but you can differ with it while not differing with it. Differing with it in the sense ke theek hai inzamam Pakistan ke sath sahi, kya hua uske baad Balochistan ke sath galat, aur galat aaj tak, aur kya surat e hal mein koi behtri aa rahi hai? Gwadar ke bare mein aap mujhse kahin behtar jante hain. Kya samajhte hain locals wahan ke red indians jo hain, जो हम बन चुके हैं रेड इंडियंस, ये हमारे लिए नहीं है. इमारतें जो बन रही हैं हमारे लिए नहीं है, वो बाहर से लोग, पाकिस्तान के बाहर से लोग और बलूचिस्तान से बाहर के लोग बनते जा रहे हैं. और जिस तरह गोल्डा मेयर ने कहा था इज़राइल के बारे में कि द ज्यूज वर ए पीपल विदाउट अ लैंड हु वेंट टू अ लैंड विदाउट अ पीपल, तो ये ना हो कि पाकिस्तान के कुछ और लोग ये समझे कि हमारे लिए जमीन नहीं रही, हम पाकिस्तान के उस इलाके में हमें जाना चाहिए जहां इंसान बसते नहीं हैं, यानी बलोचिस्तान. ये जो तासुर है, जो पैदा है, जो मौजूद है पाकिस्तान बलोचिस्तान में, इसको किस तरह दूर करेंगे आप? पहले तो नियत को ठीक करो, उसके बाद अमल होगा. शुक्रिया. आपको इसका इम्कान नजर आता है? जी, आपको इसका इम्कान नजर आता है? मुझे इस क्राइम का क्या इम्कान? उम्मीद पे तो हम जीतते हैं. उम्मीद तो फर्ज है, ना उम्मीदी तो गुनाह है. तो इसी बुनियाद पर हम उम्मीद कर सकते हैं. मुझसे जो सवाल किया गया था, हमारे मोहतरम ने किया था कि व्हाट हैपेंड टू अला नजर, तो हमने उसको गिरफ्तार किया, मारा पीटा, हड्डियां तोड़ दी, बंद कर दिया. और एक अला नजर की क्या बात है? हमने खैर बस मेरी के साथ क्या किया? नहीं, उस प्राउड बलोच को, बेचारे को
बुढ़ापे में उन्हें जेल में डाले रखा कितने दिन कितने अरसे तक, फिर क्या किया, फिर छोड़ दिया। अगर जुल्म था तो कुछ होना चाहिए था, साहब मुकदमा चलना चाहिए था, नहीं चला। अख्तर नगर के साथ क्या किया हमने, अदालती कमरे में पिंजरे में बंद कर दिया उसको जी। और नौरोज़ खान उससे वादा किया कि तुम आ जाओ पहाड़ों तक आ जाओ, तुम्हें कुछ ना कुछ नहीं कहा जाएगा। और फिर उसके उसके उसको कोठरी में उसके सामने उसके बेटे को हैंग किया गया, वो भी बेचारा जेल में मर गया। और ये बात ये है कि जो जो इस किस्म के ज़ख्म लगाए जाते हैं नहीं, उनको भरने में देर लगती है, लेकिन हमने कोशिश भी नहीं की नहीं। दूसरी बात जो मैं ऐड करना चाहता हूँ वो ये कि ये जो 2008 में ये तो तासुर दिया गया कि हमारे सारे मुल्क में अब मिलिट्री की अलमबरदारी ख़त्म हो गई है और सिविलियन गवर्नमेंट डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट बन गई है, बलूचिस्तान में ऐसा नहीं हुआ। बलूचिस्तान की सिविल गवर्नमेंट उस पल्ले की तो आज़ाद नहीं है जितने की सिंध और पंजाब गवर्नमेंट से। मैं कोयटा गया और मैंने अब्दुल मालिक साहब से कहा कि कुछ काम करना चाहिए ये इनवॉलंटरी डिसअपीयरेंसेस के बारे में, उन्होंने जवाब ही नहीं दिया। फिर कुछ और बात शुरू कर दी, मैंने कहा मैं मालिक साहब मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कुछ इम्कान है ये मिसिंग पर्सन करने। कह लगे वो देखिए ना रहमान साहब हमारे यहाँ बड़े मसाइल हैं फलान। अरे भाई मैंने कहा मैं तो सिर्फ एक छोटी सी बात पूछ रहा हूँ, नहीं दिया। फिर मुझे ख्याल हुआ कि आई शुड नॉट एम्बेरस हिम एनी फर्दर। तो अभी भी बलोचिस्तान में सिविल गवर्नमेंट की रेट नहीं चलती है, ये एक बड़ा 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 मसला है। आखिर में जो हमारे जुनेद साहब का कहना है कि क्या उम्मीद नज़र आती है, देखिए उम्मीद तो ये है कि बहुत सी कौमों पर जवाल आता है, बहुत ख़राब हालात हो जाते हैं लेकिन वो फिर खड़ी हो जाती हैं। आप चीन को देख लीजिए, जब चीन के बादशाह ने कहा कि मैं अफ्यून नहीं ख़रीदूँगा तुम आप अंग्रेज़ों से, तो हमने 2 बटालियन भेजी थी इंडिया से, एंड द एम्परर ऑफ चाइना सरेंडर्ड एंड द ब्रिटिश एजेंट्स वर फ्री टू सेल ओपियम टू द चाइनीज पीपल एंड दैट इज़ हाउ वी हैड दलाल स्ट्रीट इन कलकत्ता। नहीं तो पहले तो आप ये मान लें, जैसे काजी साहब ने कहा है, पहले आप मान लें कि ये बात गलत है, ये सिचुएशन गलत है, इसको ठीक करना है। हमारी मुश्किल ये है कि जो अरबाब इख्तदार होते हैं हमारे पाकिस्तान में, वो कैसे ही क्यों ना हों वो अपनी गलती तस्लीम नहीं करते और किसी काम की जिम्मेदारी नहीं लेते हैं। पाकिस्तान भी हमने नहीं बनाया, वो हमने कांग्रेस ने बना दिया था, किसी काम की जिम्मेदारी नहीं लेते नहीं। तो पहले एक्सेप्ट कर लें कि ये बात है, हम बैठें और सोचें कि हमें क्या करना चाहिए इसका। कैसे बंगाली साहब ने भी हर चैप्टर के बाद कुछ रिकमेंडेशन दी हैं और ये बड़ा अच्छा काम है, लेकिन ये हतमी नहीं है। जब आप बैठेंगे डिस्कस करेंगे तो और नए पहलू नज़र आएंगे और नई बातें निकल आएंगी, मुमकिन है कुछ और बात चीज़ों में तजावीज़ भी नहीं कर सकती हैं, मगर पहले आप फैसला कर लें कि हमें नीयत की बात की है, नीयत तो हमारे बड़ा मुश्किल मसला है, लेकिन पहले फैसला कर लें कि हमें इसको ठीक करना है। अब ठीक करने के लिए क्या है कि हम जो काम अच्छा करते हैं उसमें भी मैगनी डाल देते हैं। पंजाब गवर्नमेंट ने बच्चे बुला लिए बलूचिस्तान से पढ़ाने के लिए, मैं आपने पढ़ाने के लिए बुलाए हैं तो उनको पढ़ाएं, उनको ठीक ठाक रखें, उनकी पिटाई तो ना करें ना। यानी एक काफिला चला कोयटा से मार्च किया मिसिंग पर्सन के लिए इस्लामाबाद तक, लाहौर में जिसने उसको पानी पिला दिया उसकी पिटाई कर दी। ये तरीके नहीं हैं कौम में इंटीग्रेशन करने के। अब यानी एलियनेशन तो बहुत लंबा वर्ज है, उसमें तो आपने नासूर बना दिए हैं और उसको हील होने में ज़रा वक्त आएगा, लेकिन गुडविल आपकी होनी चाहिए जी। आप किसके ज़रिए से बात करते हैं, आप हमारी मरकज़ी हुकूमत किसके ज़रिए से बात करती है बलोचिस्तान में, अफसरों से, कमांडरों से, सोल्जर से? पब्लिक तो जाने की हिम्मत नहीं होती। तो ये इस सूरत हाल में बात
ये है कि ये भी समझना कि आजकल ये भी चल रही है, एक बात चल रही है कि जो मालदार सूबे हैं वो क्यों फाइनेंस करें कम मालदार सूबों को, ये चल रही है बात। दिस इज रशियन सिंड्रोम, इससे कुछ फ़ायदा नहीं होगा, इससे नुकसान होगा। और ये कोई कुछ तो देना शुरू, नियत कुछ तो देना शुरू करें आप, कुछ तो देखने की शुरुआत करें। सर्विसेज का मामला है ना, जब पाकिस्तान बना तो जितने जॉइंट सेक्रेटरी थे, डिप्टी सेक्रेटरी थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में, वो सब सेक्रेटरी हो गए सिवाय एक के, वो बंगाली था नहीं? वो फॉरेस्ट का था, उसको नहीं किया। किसी बंगाली को आपने फाइनेंस सेक्रेटरी नहीं लगाया नहीं? तो आप यही आप जो आप कर रहे हैं बलोचिस्तान के साथ, एक चीज़ होती है अफर्मेटिव एक्शन। अगर आप अफर्मेटिव एक्शन करना शुरू करें तो आप निकल जाएंगे। आप कहें कि हमें ये काम करना है कि दो चार बलोचिस्तान के लोगों को हमें की पोजीशंस पे लाना है, मुझे यकीन है वो जैसे आप लोग काम कर रहे हैं इससे ख़राब काम नहीं होगा। हाँ अभी भी जितना अच्छा काम होता है वो आपको मालूम है। एंकरेज करें। हमारे यहाँ देहात में भी ये सवाल होता था, जो लड़का निकम्मा होता था ना तो माँ बाप कहते थे इस पर जिम्मेदारी डाल दो, जब जिम्मेदारी डाल देते थे तो वो कुछ ना कुछ सीख जाता था। तो प्लीज़ हैव कॉन्फिडेंस इन योर ओन पीपल, ट्रस्ट देम। छोटी मोटी बातें होती रहेंगी लेकिन अगर आप बड़े भाई हैं तो बड़े भाई बन के दिखाएँ और ख्याल रखें कि उनके भी हकूक़ हैं, उनकी भी ख्वाहिशात हैं। और मैं बिल्कुल तायद करता हूँ जैसे खाई साहब ने कहा कि ये बिल्कुल पॉलिटिकल डॉक्यूमेंट है। जब हम कहते हैं कि औरतों को बराबर हकूक होते हैं वो भी पॉलिटिकल डॉक्यूमेंट होता है, और जब हम कहते हैं कि पानी सबको मिलना चाहिए वो भी पॉलिटिकल बात होती है, बात सारी पॉलिटिकल है। थैंक यू। वो फारसी में एक कहावत है, सग बाश ब्रादर खुद मबाश, के कुत्ता हो लेकिन छोटे भाई मत बनो। तो बलोचिस्तान की बदकिस्मती है कि छोटा भाई रह चुका है पाकिस्तान में, अब यंगर ब्रदर रह चुका है। सर आप जवाब देते हैं, बहुत सारे आपके सवाल हैं। VISP का सवाल था कमाल असफर साहब का। मुझे शरफ़ हासिल है VISP डिज़ाइन करने का, और जिस वक्त हमने डिज़ाइन किया था उस वक्त हम जो फार्मूला अडॉप्ट किया था उसमें यह है कि हर सूबे को अपने आबादी के हिसाब से मिलता था, बल्कि चूंकि सेनेट भी शामिल था इसमें और सेनेट में हर सूबे की यकसर नुमाइंदगी है, तो बलूचिस्तान को अपने सूबे से ज़्यादा हिस्सा मिलता था, क्योंकि 5% तो आबादी के हवाले से मिलता था और फिर 23% जो है चूँकि सेनेट में 23% शेयर है तो वो ज़्यादा मिलता था। लेकिन जब से वर्ल्ड बैंक के कहने पे फार्मूला बदला है तो अब बलूचिस्तान का शेयर आबादी से भी कम हो गया है। कैस का सवाल था आपका, 18th अमेंडमेंट में ये लिखा है कि जिस सूबे में जो वसाइल होंगे पहले उनकी ज़रूरियात पूरी की जाएगी, ये आर्टिकल 154 है और ये ब्लेटेंटली वायलेट होता है। मैं जब वहाँ था तो क्वेटा में एक गैस फायर्ड पावर प्लांट है, प्राइवेट सेक्टर का है, वो अपनी कैपेसिटी डबल करना चाह रहे थे और 40 MMCF गैस चाहिए था उनको मज़ीद कैपेसिटी डेवलप करने के लिए। उनको मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर से और SSGC से ख़त मिला कि गैस नहीं है, नहीं मिल सकता। वो ख़त की कॉपी खुद किताब के अंदर है। तो ये वायलेशन है। लैंड का आपने बताया, पॉपुलेशन वर्सेस लैंड, मेरा एक सजेशन प्रपोज़ल यहाँ पर ये है कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी फॉर द नेक्स्ट 10 ईयर्स एटलीस्ट 44% ऑफ द बजट बलूचिस्तान के लिए मुकद्दस करें, क्योंकि दैट्स द लैंड एरिया फॉर बलूचिस्तान। नेशनल हाईवे अथॉरिटी बिल्कुल एक कलोनियल ऑर्गेनाइजेशन है। मैं जब सिंध में आई टुक चार्ज ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, मैंने एक एनालिसिस की डेटा मालूम करके, चूँकि रिसर्चर हूँ हर वक्त पहले एनालिसिस करता हूँ बाद में कोई बात करता हूँ, तो पता चला कि लास्ट फाइव ईयर्स एंडिंग 2007
NHA का 40% बजट पंजाब, 35% खैबर पख्तूनख्वा, 14% सिंध एंड 9% बलूचिस्तान। और बलूचिस्तान आप जाएं तो आपको सड़क का पता चलेगा। बलूचिस्तान में सिर्फ 1.5 मिलियन फैमिलीज़ हैं। 1.5 मिलियन जॉब्स क्रिएट करना 2 साल का काम है। बलूचिस्तान कैन बी वन पार्ट ऑफ द इंटायर वर्ल्ड वेयर वी कैन हैव फुल एम्प्लॉयमेंट, इट इज़ पॉसिबल। लेकिन मुझे इंतहाई दुख होता था, 2 केसेस मेरे सामने हुए। मेरे दफ्तर में 2 लोग आए, दोनों मास्टर्स ग्रेजुएट थे, जॉब्स मांग रहे थे, और मैंने इनसे कहा कि मेरे पास तो सारी पोजीशंस फिल हो गई है, मैं नहीं आपको जॉब दे सकता। दे वर ग्रोन पीपल 25 ईयर्स प्लस और 30 ईयर्स प्लस। वो आंसुओं से रोने लगे मेरे कमरे में कि प्लीज़ हमें जॉब दे दें। ये सिचुएशन मैंने पाकिस्तान के किसी हिस्से में नहीं फेस की जो मैंने क्वेटा में से फेस किया। क्या कर सकते हैं? मेरे ख्याल उम्मीद इस कमरे में हो सकती है। हम सबको कुछ करना है, जैसे जहांगीर काजी साहब ने कहा, हमने इस मुल्क को इस हाल पे पहुंचाया है इसलिए कि हम अपने अपनी दुनिया में बहुत खुश हैं, बहुत कामयाब समझते हैं अपने आप को। ये इस हॉल से हमें निकलना होगा और देखना होगा कि जो द अदर हाफ ऑफ द वर्ल्ड और रादर द अदर 90% ऑफ द वर्ल्ड कैसे रहते हैं पाकिस्तान में। जब हमें यह एहसास हो जाएगा और हम शोर मचाएंगे तो फिर शायद मुल्क में चीज़ें बेहतर होगी। अगर हम खुदगर्ज रहें, अपनी ही ऐश व आशी में रहें, तो हम कुछ नहीं कर सकते। हमारा हाल एक जहाज़ की तरह है पानी का, जिसमें हम सब एटलीस्ट 80% ऑफ द पीपल सिटिंग हियर इफ़ नॉट मोर, हम फर्स्ट क्लास कैबिन्स में रहते हैं, सफ़र करते हैं, और जब जहाज़ अनस्टेबल होता है तो जहाज़ के नट्स और बोल्ट्स निकाल के अपना कैबिन मजबूत कर देते हैं, लेकिन हम भूल गए हैं कि जब जहाज़ डूबेगा तो कैबिन भी डूब जाएगा। शुक्रिया। जस्ट टेक 2-3 क्वेश्चंस बिकॉज़ टाइम इज़ अप, बट सिंस पीपल आर हियर एंड दे हैव टू आस्क क्वेश्चंस आई विल लेट देम। यू नो इवन बिफोर द 18th अमेंडमेंट मिनरल्स वर अ प्रोविंशियल सब्जेक्ट, बट व्हेन सैंदक वाज गिवन टू अ फॉरेन कंपनी बलूचिस्तान वाज नॉट आस्क्ड। व्हेन रिकोडेक वाज गिवन टू अ फॉरेन कंपनी बलूचिस्तान वाज नॉट आस्क्ड। टेक्निकली दे वर आस्क्ड, बट व्हाट रियली हैपेंड एंड आई एम टेलिंग यू दिस फ्रॉम माय पर्सनल इंफॉर्मेशन, the secretary mines department was asked to come to Islamabad. He didn't know why he was being asked. When he was there he said ji ye sign kar de. He said ke ji this the rules require that every agreement has to be vetted by the law department. I am unable to sign it. He was told you sign it and we'll get it vetted. Every officer, even provincial officers, are actually federal officers. Their ACRs, the annual confidential report, is written by the federal officer. Federal officers can recall them, transfer them, and all I found that all provincial officers, I found this in Sindh also, they are afraid of the center. They are afraid of speaking their mind. They are afraid of putting their comments on paper, because they said if we do anything that offends Islamabad, our careers will be at stake. So this is how agreements have been signed and done. Balochistan has had no share in it. I know this, that most people in the government, say Balochistan government, during 2013 to 2016 were convinced that when the Sandak contract expires we will not renew it. It has been renewed. Who is benefiting, sir? Balochistan is not benefiting. I don't want to say anything more. What about the government of Pakistan? Is that benefiting in any way? If you are talking of government of Pakistan in terms of taxes or something, they are not benefiting. But certainly when you know, fertilizer companies in Pakistan are very profitable, and their managements are considered geniuses for having made such a profitable industry. But if you can give any industry raw material at 7% of the cost, that industry will be profitable. But there is no credit to the company. I think what we have done is that by
taking resources from Balochistan, handing it out at heavily subsidized prices. We have built up Karachi, we have built up Lahore and other cities at the cost of Balochistan. What about it's shrouded in mystery? We don't have time now to discuss this, but I'm sure we all can go outside and find the researcher and bombard him with questions, because we don't have time. Thank you so much for joining us today. If you want to talk, there is another session and these people are standing outside. I can't be respectful.